हेलो फ्रेंड्स, देख सकते हैं हमारा एक न्यू ब्लॉग विनोद राज ब्लॉग में फिर से। और आज हम जो हैं किनारी पहाड़, अभी हम हजारीबाग में हैं, तो आगे की लोकेशन आप लोग को दिखाएंगे। ठीक है, कंटिन्यू बने रहे वीडियो में। देख सकते हैं अभी हम लोग चल रहे हैं और इधर देख सकते हैं मेरा दोस्त कुंदन भाई और इधर रंजित खुराना बैठा हुआ है, देख सकते हैं। और अभी हम लोग जा रहे हैं, ऊपर चढ़ रहे हैं। ठीक है, तो आगे की वो लोकेशन दिखाएंगे आप लोगों को। बहुत ही ऊंचाई है भाई, और हम लोग थक गए हैं। देख सकते हैं भाई, हम लोग ऊपर चढ़ चुके हैं और बहुत ऊंचाई है। देख सकते हैं गुड्डू भाई, पीछे हजारीबाग का सीन है। हाँ देखिए, राजमहल ताजमहल दिख रहा है। और अभी बहुत ही ऊंचाई में हम लोग देख सकते हैं। श्रीलंका का ऊंचाई है। अभी और ऊंचा चढ़ना पड़ रहा है, बहुत ऊंचाई है।